Hello everyone, welcome to the Manulo classes. In the session of daily news analysis, today is 18th of June 2024, you are watching with Naresh Sharma. So guys, first of all, we have to revise the previous day session with the help of MCQs. So the first question is, recently held G7 summit was in. So jo G7 ki recent summit hai, it took place in which country? So, France, Germany, Japan, or Italy? Yes, it was held in Italy. Next, who is the current PM of Italy? So, it is Giorgia Meloni. Who represented India in recent G7 summit? So, it was the head of the government from India, that is Prime Minister of India. Which country proposed the resolution in UNSC to stop war between Israel and Hamas? So it was USA itself. So this resolution was proposed by the United States of America. Where is Gaza Strip? This region is in news in recent year. So you have to find out its location, that where is Gaza Strip. On the eastern side of Israel? No. On the western side of Israel? Yes. So this is Israeli region and this is Gaza Strip. This Israel and this is the Gaza Strip. Here is Rafah. So this is the geographical question from recent current affair. Now we are going to discuss today's current affairs. The 50th G7 summit. So also keep it in mind that what is the number of this summit. So it is 50th summit of G7. Prime Minister Narendra Modi attended G7 summit in Puglia, Italy. So, Italy mein ye meeting hui, summit hui. Aur yaha par isme India ki taraf se Prime Minister of India ne participate kiya. Agar hum baat kare iski agenda ki, ki what were the agendas in G7 summit. So, Ukraine war, this was of course a very important agenda with a view to supporting Ukraine's current and future needs. The face of a prolonged defense against Russia, the G7 will launch extraordinary revenue acceleration loans. So, Ukraine ko isme loan diye jayenge around $50 billion ka within the end of this year. So, ye bhi ek point tha. Another point jo isme tha, jo main issue raha, wo Gaza mein jo war chal raha hai, usko stop karne ke liye bhi isme discussion hua is meeting mein. So, G7 will also focus on the Middle East. So, G7 के जितने भी countries हैं, वो Middle East पर focus करेंगे और particularly Gaza में जो conflict है, उसको भी देखा जाएगा, उस issue को भी solve करने का effort लगाया जाएगा. Next is Italy wants Europe to help reduce illegal migration from Africa. Italy ने इस बात पर focus किया कि जो Africa से migrants Europe में आ रहे हैं, उनको हमें रोकना होगा, stop करना होगा. And what can be the strategy to achieve this goal? Then under the Mattei plan, significant investments in African infrastructure, development, energy have been planned. So means, agar aap Africa se jo migrants hain, Europe ki taraf aa rahe hain, unko rokna hai, to Africa mein development ko increase karna hoga. Wahan par jo finance hai, infrastructure hai, development hai, education hai, energy hai, usko increase karna hoga. Another issue jisme tha wo tha climate change. So G7 summit aims for a 40-42% emission reduction by 2030. So this is the goal set by Paris climate deal jab hui thi. To usme kaha gaya tha ki bhai hum 40-42% ke aas paas hum reduction kar lenge apna jo CO2 vagera jo emission hai usko reduce kar lenge. But if we see the current policies and the current status of this plan, then it is possible that we will reach only 19-33% of this goal. It means jo hum 40-42% ka reduction ek effort laga rahe hain emission ke reduction mein, wo aane wale 2030 tak only 19-33% tak hi hum usko achieve kar payenge. G7 nations have committed to promote concrete infrastructure initiatives like India Middle East Economic Europe Economic Corridor.
इसको सपोर्ट करेंगे G7 की कंट्रीज, और ये इंडिया के लिए एक बड़ा इम्पोर्टेंट स्टेप होगा। और क्या होगा, PGII पार्टनरशिप फॉर ग्लोबल इंफ्रास्ट्रक्चर एंड इन्वेस्टमेंट इनिशिएटिव्स, इस पर भी फोकस किया जाएगा। देखो G7 के जो कंट्रीज हैं वो चाइना को भी काउंटर करना चाहते हैं, इसीलिए जो IMEC है इसको अमेरिका स्पेशली सपोर्ट कर रहा है इस प्रोजेक्ट को। इंपॉर्टेंस ऑफ द इंडो पैसिफिक फॉर G7, जो इंडो पैसिफिक रीजन है उसका इसके लिए क्या इंपॉर्टेंस है G7 की अगर हम बात करें तो, देखो इंडो पैसिफिक इज फॉर स्ट्रेटेजिक सिग्निफिकेंस हमें देखने को उसमें मिलता है, पर्टिकुलरली फॉर जापान, बिकॉज ओनली G7 मेंबर्स लोकेटेड इन द रीजन। तो ये जो पैसिफिक रीजन है, इंडो पैसिफिक रीजन है, अगर हम इंडिया के सेंस से उसको हम देखें और G7 के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर उसको देखें, तो इस रीजन में ओनली जापान एक ऐसा कंट्री है जो G7 की ग्रुप में शामिल है। सो वो भी अपने आप में एक इम्पॉर्टेंट प्लेयर बन जाता है। नाउ यू शुड ऑल्सो नो द बेसिक कॉन्सेप्ट, द बेसिक की पॉइंट्स अबाउट G7 समिट, ये है क्या। देखो G7 समिट इट वॉज ऑरिजिनेटेड इन 1973, जब वर्ल्ड में जो है बहुत सारे क्राइसिस चल रहे थे, चाहे वो ऑयल का क्राइसिस था, या इन्फ्लेशन अपने पीक पर था, या कोलैप्स हो गया था ब्रेटन वुड्स सिस्टम, इसकी हम बात करते हैं कि IMF, वर्ल्ड बैंक, ये बहुत अच्छे से वर्क नहीं कर पा रहे थे, तब G7 का जो है ओरिजिनेशन हुआ। इसकी फर्स्ट समिट जो हुई थी, हेड ऑफ स्टेट्स और गवर्नमेंट इसमें मिले थे, फ्रांस में इसकी पहली जो फर्स्ट मीटिंग हुई थी 1975 में, ठीक है। अब मेंबर्स इसके कौन कौन है ये आपको बहुत अच्छे से पता होना चाहिए, बिकॉज सच काइंड ऑफ क्वेश्चंस कैन बी अपीयर्ड इन एग्जामिनेशंस। सो फ्रांस, यूनाइटेड स्टेट्स, यूनाइटेड किंगडम, जर्मनी, जापान, इटली एंड कनाडा, और यूरोपियन यूनियन इसमें जो इसकी मीटिंग्स में पार्टिसिपेट करती है बट वो मेंबर एज ए सच मेंबर नहीं है। फॉर्मेशन ऑफ G7 सब टू पर्पजेस, इसने टू पर्पजेस पर फोकस किया। पहला इनका पर्पज था टू एड्रेस इकोनॉमिक, पॉलिटिकल और सिक्योरिटी डिफरेंसेस, जिसकी वजह से वर्ल्ड में या किसी कंट्रीज में क्राइसिस होते थे। सेकंड इनका जो गोल था कि रीइंफोर्स द डोमिनेंस ऑफ द वेस्टर्न डेमोक्रेटिक एंड लिबरल इकोनॉमिक मॉडल इन द ग्लोबल ऑर्डर। तो ये जो G7 के कंट्रीज थे सारे के सारे, ये अपनी आइडियोलॉजी को भी पूरे वर्ल्ड में डोमिनेंस में लेकर के आना चाहते थे, और इनकी आइडियोलॉजी क्या थी, इनकी आइडियोलॉजी थी लिबरल इकोनॉमिक मॉडल, जैसे कैपिटलिस्ट मॉडल उसको आप कह सकते हो। सो कैपिटलिस्ट जो मॉडल था उसको ये पूरे वर्ल्ड में इम्पोज करना चाहते थे, इसलिए भी इसका जो है एक ऑब्जेक्टिव था। G7 डज नॉट हैव अ फॉर्मल कॉन्स्टिट्यूशन लाइक अदर इंस्टीट्यूशंस लाइक UNO और अदर एनी अदर ऑर्गेनाइजेशन। देर इज नो सच फॉर्मल कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ G7 एंड देर इज नो फिक्स्ड हेडक्वार्टर्स, तो इसका ऐसा कोई ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर नहीं है। द डिसीजन जो इसके होते हैं वो एनुअल समिट्स होती हैं और वो नॉन बाइंडिंग होते हैं, तो ओनली डिस्कशन होते हैं, और नॉर्मली जो कंट्रीज उसमें पार्टिसिपेट करते हैं इसकी जो समिट्स होती हैं उसके मेंबर्स उसको रेस्पेक्ट भी करते हैं, बट ऐसा कोई बाइंडिंग डिसीजन उस पर नहीं होता। इसकी टाइमलाइन की अगर आप बात करोगे तो कनाडा ने इसको 1976 में ज्वाइन किया और यूरोपियन यूनियन ने इसकी मीटिंग्स को ज्वाइन करना 1977 में स्टार्ट किया था। एक्चुअली ये जो है 1997 में ये जो G7 है वो G8 बन गया था, लेकिन 2014 में जब यूक्रेन और रशिया का वॉर हुआ, जिसमें रशिया ने इसका जो क्रीमिया वाला रीजन था उसको अनेक्स कर लिया, तो तब से इसको इस मेंबर के ग्रुप से बाहर निकाल दिया गया और तब से अगेन ये फिर से G7 हो गया। इंडिया को क्यों बुलाया गया, ये क्वेश्चन हमारे पास आता है। देखो G7 में इंडिया तो मेंबर नहीं है, फिर क्यों बुलाया गया। देखो वर्ल्ड की GDP की अगर हम बात करें तो उसमें बड़ा रोल प्ले करता है इंडिया, बड़ी इकोनॉमी है इंडिया। इंडिया की जो इकोनॉमी है 3.94 ट्रिलियन की इकोनॉमी हम पहुंच चुके हैं, और इंडिया बोस्ट एन इकोनॉमी लार्जर देन 4 G7 मेंबर्स, और ये जो G7 के मेंबर्स हैं उनमें से भी ऐसे 4 नेशंस हैं जिनसे हम आगे निकल चुके हैं अपनी GDP के साइज में। इंडिया प्लेज अ क्रूशियल रोल इन द इंडो पैसिफिक रीजन, और ये सबको पता है कि इंडिया जो है बड़ा रोल प्ले करता है इंडो पैसिफिक रीजन में, और वो चाइना को काउंटर करने के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट और एक डोमिनेंट पार्टनर है इस G7 में, मींस एक बड़ा रोल प्ले कर सकता है, बिकॉज चाइना के अगेंस्ट में सारे के सारे कंट्रीज हैं जितने भी इस G7 के मेंबर्स हैं। अब एक रेलेवेंट फैक्ट आपके लिए हो सकता है कि G7 शेयर्स ग्लोबल GDP इज अराउंड 47%, ये देखो एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन गया।
कि G7 के जो कंट्रीज हैं वो वर्ल्ड की GDP का 47% शेयर करते हैं, और उनमें से केवल 5 कंट्री ऐसे हैं जैसे कि US, जर्मनी, जापान, UK और फ्रांस जो वर्ल्ड के टॉप 7 ग्लोबल इकोनॉमीज में आते हैं। अदरवाइज आप देखो कितने 7 में से 5 मीन्स टोटल अगर आप G7 की बात करें वर्ल्ड के टॉप जो ग्लोबल इकोनॉमीज है तो उसमें टोटल 7 को अगर हम काउंट करें तो उनमें से 5 है USA, जर्मनी, जापान, UK और फ्रांस। अब देखो ये तो हो गए ओनली 5, तो भाई 2 कौन है? 2 है अब इस वर्ल्ड की इकोनॉमी में चाइना और इंडिया, और चाइना और इंडिया G7 के 2 मेंबर्स को पहले ही पीछे छोड़ चुके हैं, वो है इटली और कनाडा। तो एक्चुअल में तो अगर वर्ल्ड की इकोनॉमीज की इंपॉर्टेंस देखी जाए तो G7 में होना कौन चाहिए? इटली और कनाडा रिप्लेस करके इसमें होने चाहिए फिर चाइना और इंडिया, बिकॉज अब तो भाई इनको रिप्लेस कर दिया इटली और कनाडा को इन्होंने अपनी इकोनॉमी के साइज में। सो दिस इज अ इंपॉर्टेंट फैक्ट। नाउ वी आर गोइंग टू डिस्कस वन अनदर इंपॉर्टेंट मिशन और द न्यूज, दैट इज डिजिटल एग्रीकल्चर मिशन, डिजिटल एग्री मिशन। ये एक मिशन है एग्रीकल्चर सेक्टर के लिए इंडिया में, और इसको लॉन्च किया है। इसके लिए अभी जो अमाउंट जो फिक्स किया गया है इन्वेस्टमेंट के लिए वो है 2800 करोड़ रुपीस डिजिटल एंड एग्रीकल्चर मिशन के लिए। यूनियन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का ये मिशन है। आप इसका इंपॉर्टेंस इस बात से अंदाजा लगा सकते हैं कि एग्रीकल्चर सेक्टर की अगर आप बात करोगे तो इंडिया में 18% जो इंडिया की GVA है मींस ग्रॉस वैल्यू एडिशन 2024 का जो फाइनेंशियल ईयर है उसमें से 18% रोल एग्रीकल्चर का रहने वाला है। और ये माना जाता है कि इंडिया का जो एग्रीकल्चर सेक्टर है इट इज द बैकबोन और द बेडरॉक फॉर द इंडियन इकोनॉमी। अगर एग्रीकल्चर के सेंस से इसको आप देखोगे तो इंडिया वर्ल्ड के टॉप कंट्रीज में आता है। कैसे? इंडिया रैंक्स सेकेंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर ऑफ, इंडिया वर्ल्ड में सेकेंड लार्जेस्ट नंबर पर आता है कि वर्ल्ड में हम सेकेंड नंबर पर हैं फ्रूट्स के प्रोडक्शन में, वेजिटेबल्स के प्रोडक्शन में, टी के प्रोडक्शन में, फार्म फिश होती है उनके प्रोडक्शन में हम सेकेंड नंबर पर हैं, गन्ने में मीन सुगर केन में, हम व्हीट में सेकेंड नंबर पर हैं, हम राइस में सेकेंड नंबर पर हैं वर्ल्ड में, हम वर्ल्ड में कॉटन सेकेंड नंबर पर आते हैं, और वर्ल्ड में हम सुगर में सेकेंड नंबर पर आते हैं। तो इंडिया की इकोनॉमी में जो एग्रीकल्चर है वो बहुत बड़ा रोल प्ले करता है, और एग्रीकल्चर को बूस्ट करने के लिए इंडिया में ऐसे बहुत सारे मिशन्स या स्टेप्स की प्रोजेक्ट्स की रिक्वायरमेंट है। है क्या ये मिशन? डिजिटल एग्रीकल्चर मिशन। क्या मतलब? आप मीन्स गूगल पर आप जो गेहूं उगाएंगे या एग्रीकल्चर आप गूगल पर होगी या डिजिटली होगी? नहीं, डिजिटल एग्रीकल्चर मिशन का जो मेन एम क्या है, इट इज टू पेव द वे फॉर क्रिएशन ऑफ अ नेशन वाइड फार्मर्स रजिस्ट्री। सो इस एग्रीकल्चर मिशन के थ्रू हम वर्ल्ड मीन्स इंडिया के लेवल पर, नेशनल लेवल पर फार्मर्स की एक रजिस्ट्री बनाएंगे, और क्रॉप सून रजिस्ट्री बनाएंगे, डिजिटल रजिस्ट्री होगी कि किस फार्मर ने कितना उसमें अपने यहाँ कौन सी जो क्रॉप है उसको शो किया है। जियो रेफरेंसिंग ऑफ विलेज मैप्स। अब वो किसी, जैसे सपोज करो कि ये एक विलेज है, इस विलेज में बहुत सारे फार्मर्स रहते हैं, इन सारे के सारे फार्मर्स की डिटेल यूनियन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया पर होगी, और फार्मर्स की स्पेशल आईडी बनेंगी जिसको कहा जाएगा फार्मर आईडी। अब देखो, अब वो जो एक फार्मर है उस फार्मर के पास में कितनी लैंड है ये रिकॉर्ड हो जाएगा। उस लैंड पर उसने जब भी मीन्स सोइंग सीजन आएगा खरीफ रबी या जायद, तो वो फार्मर क्या करेगा उसकी डिटेल ले ली जाएगी कि इसने इस बार कितना व्हीट अपने लैंड पर प्लांट किया है, कितना पैडी उसने अपने खेत में जो है लगाया है। तो गवर्नमेंट के पास में जो क्रॉप सोन रजिस्ट्री भी उनके पास में होगी, तो गवर्नमेंट के पास पहले ही आइडिया होगा कि इस बार हमारे इतना प्रोडक्शन होने वाला है। फिर होगी जियो रेफरेंसिंग ऑफ विलेज मैप्स। अब ये जो विलेज है इसकी सारे के सारे की जियो रेफरेंसिंग इसमें हो जाएगी। मीन्स जब जियो रेफरेंसिंग इसकी हो जाएगी तो जो मैप के जो इश्यूज हैं उस मैप के बेसिस पर इन किसानों को और भी बहुत सारे नीड्स इनकी फुलफिल हो सकती है। जैसे कि मैं कहूँ क्रॉप इंश्योरेंस स्कीम। अब जब भी क्रॉप्स की इंश्योरेंस की जाती है तो ये देखा जाता है कि ये जो फार्मर्स हैं वो कौन से रीजन से आते हैं, कौन से विलेजेस से आते हैं, क्या उस रीजन में
फ्लड्स आते हैं एवरी ईयर, ये आप देख सकते हैं। क्या उस रीजन में जो वाइल्ड एनिमल्स हैं उनकी वजह से उन फार्मर्स को बहुत ज्यादा लॉस होता है? क्या उस रीजन में जो फायर के इंसिडेंट्स हैं वो ज्यादा होते हैं? क्या उस रीजन में जो प्लांट्स से रिलेटेड, क्रॉप से रिलेटेड डिजीजेस होते हैं वो किस लेवल के होते हैं? तो जब जियो रेफरेंसिंग हो जाएगी सारे के सारे एग्रीकल्चर सेक्टर की, उस गांव के मैप की, तो गवर्नमेंट के लिए ऐसी स्कीम्स को, चाहे वो इंश्योरेंस की स्कीम हो गई, चाहे वो यूरिया की सब्सिडी हो गई या वो DAP की सब्सिडी हो गई, इन सब पर गवर्नमेंट बहुत अच्छे से वर्क कर पाएगी कि उसमें कितनी रिक्वायरमेंट है। आपको एक एग्जांपल और देता हूँ। सपोज करो इस विलेज वाले रीजन में जो वहां की सॉइल है वो सॉइल बहुत ज्यादा कन्वीनियंट है, सपोज करो व्हीट के लिए, ठीक है। और यहाँ के फार्मर्स क्या कर रहे हैं, लंबे टाइम से वो मस्टर्ड की ही एग्रीकल्चर कर रहे हैं। जब जियो रेफरेंसिंग होगी उस एग्रीकल्चर की डिटेल, सॉइल की डिटेल गवर्नमेंट के पास में होगी, तो गवर्नमेंट इस रीजन में जाकर के जो फार्मर्स हैं उनसे कॉन्टेक्ट करेगी, उनके साथ में एजुकेशन के प्रोग्राम चला सकती है कि आप मस्टर्ड की बजाय व्हीट उगाएं, आपको इसमें ज्यादा प्रॉफिट होगा। सो ये जो एग्रीकल्चर डिजिटल एग्रीकल्चर मिशन है ये बड़े लेवल पर वर्क करने वाला है। क्या क्या कॉम्पोनेंट है इस मिशन की? वन ऑफ द कॉम्पोनेंट ऑफ दिस फार्मर्स इज फार्मर की रजिस्ट्री होगी, जो अभी मैंने आपको बताया, और सबको यूनिक आईडी मिलेगी, उनको आइडेंटिटी कार्ड भी मिल जाएंगे फार्मर्स के, जैसे कि आधार कार्ड होता है। इसमें क्रॉप्स की हमारे पास में रजिस्ट्री हो जाएगी प्रॉपर, कि क्रॉप्स किसने कितना लगाया वो सारे, और उसकी वजह से हम बहुत अच्छा प्लानिंग कर पाएंगे, बहुत अच्छे से एस्टिमेशन कर पाएंगे कि देश में फार्मर्स को किन किन प्रोडक्ट्स की या कौन कौन सी उनकी रिक्वायरमेंट्स है। इसमें अभी तक कितनी प्रोग्रेस हुई है इस मिशन में, तो आप देखोगे पायलट प्रोजेक्ट के बेसिस पर ये चल रहा है। अभी इसको 6 डिस्ट्रिक्ट्स ऑफ इंडिया उसमें लॉन्च किया गया, तो उत्तर प्रदेश का फर्रुखाबाद और महाराष्ट्र का बीद, गुजरात का गांधीनगर और पंजाब का फतेहगढ़ साहिब और तमिलनाडु का विरुधुनगर, ये अभी 6 डिस्ट्रिक्ट हैं, इन पर इस प्रोजेक्ट को पायलट बेसिस पर चलाया जा रहा है। वहां के बेसिस पर फिर अदर स्टेट्स में, डिस्ट्रिक्ट में इसको इम्प्लीमेंट किया जाएगा। यूनिक आईडी वगैरह होंगी, पीएम किसान सम्मान निधि वगैरह या फसल बीमा योजना, जो भी आपको क्रॉप इंश्योरेंस बताया था, उनको फाइनेंशियल सर्विसेज क्या है, उनकी लोन किसके लिए चाहिए, इंश्योरेंस क्या है उनका, उन सारे के सारे सेक्टर्स में से बहुत सारा काम हो जाएगा। क्या इंपॉर्टेंस है इसका, वो मैंने अभी आपको जस्ट बताया कि एग्रीकल्चर में इसका जो प्रोडक्शन इंक्रीज हो सकता है, जो वेस्टेज है वो रिड्यूस हो सकता है, इंक्रीज एग्रीकल्चर का एक्सपोर्ट बढ़ सकता है हमारे पास से, इंक्रीज फार्मर्स इनकम से इंक्रीज हो सकती है, फूड और न्यूट्रिशन की जो सिक्योरिटी है इंडिया में वो इंक्रीज हो सकती है, प्लस इसके बेसिस पर हम एनवायरनमेंट और जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट है उसको प्रोटेक्ट कर सकते हैं, और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का भी हम इसमें यूज कर सकते हैं। जैसे मैं आपको बताऊं, कई बार क्या होता है कि वाटर का जो यूज होता है एग्रीकल्चर में बड़े लेवल पर होता है, और फार्मर्स क्या करते हैं उसमें यूं ही वाटर को छोड़ देते हैं अपने एग्रीकल्चर लैंड पर। जब हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का यूज करेंगे तो ट्यूबवेल्स वगैरह जो लगे हुए हैं उससे अगर हमने कनेक्ट कर दिया और उसमें कुछ ऐसी आगे की टेक्नोलॉजी आए कि जैसे ही प्लांट्स के लेवल पर, जिस लेवल पर हम चाहते हैं वो वाटर फिल हो गया, वो वाटर जो पंप है, ट्यूबवेल है, वो ऑटोमेटिकली बंद हो जाए, तो कुछ ऐसी टेक्नोलॉजी जब आएगी तो इसमें किसानों को, फार्मर्स को और अल्टीमेटली इंडिया में जो इंडिया की इकोनॉमी है उसको, सबको हेल्प इससे मिलेगी, ठीक है। जैसे कि आपसे हम बता सकते हैं इसमें रोबोट यूज हो सकते हैं, ठीक है, रिमोट सेंसिंग आप उससे करवा सकते हो किसी रीजन की सैटेलाइट्स के थ्रू, ड्रोन टेक्नोलॉजी उसमें यूज हो सकती है, ठीक है, चाहे वो स्प्रिंकलर एजुकेशन हो रहा है, इरिगेशन है, वो सब बहुत अच्छे लेवल पर इससे यूज हो सकता है। अब हम आते हैं फंक्शनल वेटलैंड। यू नो दैट इन रिसेंट डेज वी आर लिसनिंग और व्यूइंग वेरियस काइंड ऑफ न्यूज विच आर रिलेटेड विद द फॉरेस्ट फायर्स, और फॉरेस्ट फायर्स के बहुत सारे इंसिडेंट्स हमको ऑल ओवर द वर्ल्ड देखने को मिल रहे हैं, इंडिया में भी बहुत सारी जगह हमको देखने को मिल रहे हैं। ब्राजील, यू नो ब्राजील के जो अमेजोन के फॉरेस्ट हैं उनको हम कहते हैं लंग्स ऑफ द अर्थ। अब वहीं पर ब्राजील के ही जो है एक रीजन में, दैट इज द पांचनल, और ये है यहाँ का वेटलैंड। अगर हम बात करें कि ट्रॉपिकल रीजन की, ठीक है, ये 23 हाफ इधर ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न,
इसके बीच का जितना ये जो रीजन है, दुनिया का सबसे बड़ा जो वेटलैंड फॉरेस्ट है, वेटलैंड रीजन है, वो है द पांटनर। और इसमें लग चुकी है फॉरेस्ट फायर और इसकी वजह से बहुत कुछ जो है इसमें लॉस हुआ है। क्या है कि एक्सपीरियंसिंग एन अलार्मिंग इंक्रीज इन द वाइल्ड फायर्स ड्यू टू एक्सेप्शनल ड्राई वेदर पैटर्न्स। ये वो रीजन है जहाँ पर अच्छी खासी रेनफॉल होती है, लेकिन पिछले कुछ टाइम से बहुत ज्यादा ड्राई वेदर यहाँ पर देखने को मिल रहा है। और ये वर्ल्ड का वर्ल्ड्स लार्जेस्ट ट्रॉपिकल वेटलैंड है, तो वर्ल्ड में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो भी जाता है। और साउथ अमेरिका में ये सिचुएटेड है। एक्चुअली तो ये ब्राजील में है, बट इसका कुछ एक्सटेंशन बोलीविया और प्राग, इन कंट्रीज में भी इसका ये रीजन आता है। काफी यूनिक और कॉम्प्लेक्स सिस्टम है यहाँ का, जिसमें हमेशा ही सीजनल फ्लडिंग साइकिल्स होती रहती हैं, लेकिन रिसेंट ईयर्स में हमको देखने को मिल रहा है कि वहां पर फॉरेस्ट फायर इंक्रीज हो रही है और वहां से उसको बहुत बड़ा लॉस हो रहा है। ये यूनेस्को की वर्ल्ड नेचुरल हेरिटेज साइट में ये शामिल है और बायोस्फीयर रिजर्व में भी इसको काउंट किया गया है। तो वर्ल्ड में ये काफी इंपॉर्टेंट है और वर्ल्ड की जो रामसर साइट्स है उसमें भी ये काउंट होता है। यू नो रामसर साइट्स वर्ल्ड लेवल पर इंपॉर्टेंट वेटलैंड साइट्स होती है, उसमें जो भी काउंट हो जाती है तो वर्ल्ड लेवल के लिए वो इंपॉर्टेंट हो जाती है। इंडिया में भी बहुत सारी वेटलैंड साइट्स हैं और वेरी ऑफन बहुत सारे केसेस में एग्जामिनेशंस में जो रामसर साइट्स होती हैं, यूनेस्को की वर्ल्ड नेचुरल हेरिटेज साइट्स होती हैं, उनकी लोकेशन से बेस्ड क्वेश्चंस आपको कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस में देखने को मिलते हैं। सो इन प्लेसेस को आप एक बार देख लीजिएगा मैप पर, इनकी लोकेशन वगैरह नोट कर लीजिएगा। So we are going to finish today's session in the hope that we will meet again in another session. So bye-bye, take care.